खारगर भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष प्रवीण पटेल जी रायगढ़ जिला भारतीय जनता पार्टी के उपाध्यक्ष माननीय ब्रिजेश पटेल जी हमारी पूर्व नगर सेविका सो नेत्राधाई पटेल जी पिटल पाटिल मैडम आ, यहाँ पे उपस्थित श्रीवास्तव जी जाधव दिलीप जाधव जी भारतीय जनता पार्टी महिला भारतीय जनता पार्टी खारगर महिला अध्यक्षा साधना पवार मैडम संध्या मैडम और ये स्पर्धा इस, इस जिन्होंने आयोजित की हुई है वो किरण पाटिल जी और उनके सभी सहकारी आ, यहाँ पे आप सभी यहाँ पे आपने ये जो कंपटीशन रखी हुई है बहुत ही अच्छी ऐसी कंपटीशन आपने यहाँ पे रखी हुई है स्केटिंग और आ, स्केटिंग के माध्यम से स्पोर्ट्स के स्पोर्ट्स से हमारे सभी युवा ये जुड़े रहे और खुद के यहाँ पे पर्सनलिटी डेवलपमेंट पे वो हमेशा काम करे इसके लिए स्पोर्ट्स पे ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देना ये बहुत जरूरी है किरण पाटिल जी नेत्रता ये हमेशा खारगर वासियों के लिए हमेशा एक अच्छे अच्छे ऐसे कार्यक्रम यहाँ पे आयोजित करते हैं जिसके द्वारा यहाँ खारघर के सभी खारगर वासियों को आ, उनका पर्सनलिटी डेवलपमेंट हो या उनके दैनंदिन उनकी समस्याएं हो या उनको विकास उनको उनके विकास के लिए जो मतलब चलो जिस माध्यम से वो काम कर सके उनको फायदा हो सके ऐसे कार्यक्रम आयोजित वो हमेशा पूरे साल करते करते हैं और इसका इसका ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग यहाँ खानगर वासियों का होता है आज भी यहाँ माननीय लोकनेता राम सिंह ठाकुर जी जिन्होंने खुद का पूरा जीवन लोगों के विकास के लिए खुद को समर्पित किया हुआ है और उनके जन्मदिन पे यहाँ पे इस तरीके का एक कार्यक्रम आयोजित किया हुआ है जिसकी वजह से हमारे युवा युवा वर्ग को तो स्पोर्ट्स के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा आकर्षण निर्माण हो और खुद को यहाँ पे आ, खुद को एक्टिव रखने के लिए खुद को क्रिएटिव रखने के लिए और खुद में हमेशा एनर्जी भरी हुई हो इसके लिए स्पोर्ट्स से जुड़े रहने के लिए यहाँ पे जो माध्यम किरण पाटिल जी नेत्रा पाटिल मैडम इन्होंने जो यहाँ पे उपलब्ध करके दिया हुआ है इसके लिए मैं उनको यहाँ पे हार्दिक बधाई देता हूँ और इसके आगे भी इस तरीके के ऐसे ही कार्यक्रम वो पूरे साल भर वो इसके आगे भी आयोजित करते रहे इसके लिए उनको इसके आगे के लिए आगे के लिए भी मैं शुभेच्छाएं व्यक्त करता हूँ और यही नेत्रा पाटीलजी यांचं मी मनापासून अभिनंदन करतो यांचं मी मनापासून अभिनंदन करतो की त्यांनी खारघर स्पोर्ट्स असोसिएशनच्या माध्यमातून जे आज स्केटिंग स्पर्धेचं आयोजन करण्यात आलेलं आहे मी त्यांचं मनापासून अभिनंदन करतो आणि मला आनंद आहे की या स्पर्धेमध्ये मुंबईपासून पालघरपासून आपल्या पनवेल आणि नव्या मुंबईतील अनेक या स्पोर्ट्समननी छोट्या छोट्या खेळाडूंनी याच्यात सहभाग घेतला खूब मोटा त्या है क्योंकि तो ये शॉर्ट पीरियड में मुझे पता नहीं था मैं क्या करूं क्योंकि मेरे पास चौबीस घंटा और रात दिन जा रहे और साहब ने मेरे को बोला पंद्रह दिन बचा है ये पंद्रह दिन में इतना मोटा इवेंट करने के लिए बोलेगा तो इम्पॉसिबल बट मैंने इनको मैंने वादा किया मैं अपना मेहनत अपना पसीना अपना ब्लड मैं अपना इस कार्यक्रम के लिए मैंने डालूंगा आप चिंता मत करें इस इवेंट को हम जीत के दिखाएंगे करके दिखाएंगे बट इसमें मैंने दिन रात सोचा क्या करो हर एक दिन क्योंकि एंट्री आ रहे नहीं है एंट्री आ रहे नहीं है और मेरे को पूरा प्रेशर आ रहा था एक एक दिन एक एक समय जा रहे फिर भी लास्ट मोमेंट मैंने हर एक कोच को इन्वेट किया हर एक कोच किरण पाटिल साहब ने हर एक इंफॉर्मेशन देते रहते मैं पूरा दिन रात बार कर, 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 कर हर एक कोच को पेरेंट्स को कॉल करके मैंने एक एक सेकेंड एक एक माइक्रो के सेकेंड में इस कार्यक्रम के लिए मैंने अपना पूरा एफर्ट किया आगे इसके आगे लिए ये कार्यक्रम में इतना बड़ा जीत मिला आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि पंद्रह दिन में इतना डेढ़ सौ दो सौ बच्चों आना बोले तो इम्पॉसिबल फिर भी किरण पाटिल साहब के एस अकेडमी का जो उनको एक पावर कैसा पावर है उन्होंने मेरे को है ना हर चीज़ के लिए परमिशन मैं लो दादा मेरे को रोड परमिशन हाँ कोई प्रॉब्लम नहीं मैं ले पावर परमिशन कोई प्रॉब्लम नहीं बट इनको जो इनका साथ परेश ठाकुर प्रशांत ठाकुर इनका सपोर्ट किरण दादा को मिला बाकी मैंने मेरे को इतना मेरे को भरोसा था किरण दादा ने ये काम पूरा करेगा का। उन्होंने डे नाइट काम किया क्योंकि ये मैंने ऐसा नहीं बोल रहा हूँ मेरा बीस साल का एक्सपिरियन्स में मैं आज तक इतना शॉर्ट पिरियड में इतना बडा मोठा कार्य अभी तक किया नहीं जिसका पूरा और क्रेडिट किरण पाटील जाधव नेत्रा किरण पाटील को और हमारा टीम मॅनेजर अँड दिलीप सार सन्मान लोकनेते रामशेठ ठाकूर साहेब यांची आधीपासून आम्हाला शिकवण राहिलेली की समाजाच्या सर्व घटकांसाठी कार्यरत राहायचं आणि हीच त्यांची प्रेरणा त्यांच्या त्यांची प्रेरणा घेऊन आम्ही त्यांच्या वाढदिवसाच्या निमित्ताने नेहमीच समाजोपयोगी कार्यक्रम करत आलो आहे आप बघत असाल तर ह्यावेळेस काल आणि आज सर्व प्रभागातील रहिवाशांसाठी किंवा खारघर शहरातील आणि परिसरातील नागरिकांसाठी दोन दिवस मोफत आधार कार्ड शिबिर इथे आयोजित करण्यात आलेलं होतं त्यात शेकडोच्या वरती नागरिकांनी त्याचा लाभ घेतला आज इथे रामशेठ ठाकूर साहेब यांच्या वाढदिवसाचं औचित्य साधत खारघर स्पोर्ट्स अकॅडमीच्या वतीने फर्स्ट टॉप रँकिंग ओपन रोलर स्केटिंग चॅम्पियनशिप आयोजित करण्यात आलेली आहे आणि असेच विविध उपक्रम राबवत आम्ही सन्मान्य लोकनेते रामशेठ ठाकूर साहेब यांचा वाढदिवस साजरा करत असतो मागील वर्षी देखील रामशेठ ठाकूर साहेब यांच्या वाढदिवसानिमित्त बास्केटबॉलच्या भव्य अशा स्पर्धा आयोजित करण्यात आलेल्या होत्या त्यामुळे शिकवणच रामशेठ ठाकूरांची अशी आहे की बाबा समाजाचा आपण काहीतरी देणं लागतो आणि त्या समाजाप्रती प्रेम आदर हे असावं आणि त्या भावनेतून आम्ही आमच्या लोकनेत्यांच्या शिकवणीतूनच हे समाजोपयोगी असतील शैक्षणिक असतील क्रीडाविषयक असतील आरोग्यविषयक असतील असे विविध उपक्रम राबवत आमच्या लोकनेते रामशेठ ठाकूर साहेब यांचा वाढदिवस दरवर्षी साजरा करत आलो आहे आणि सर्वप्रथम आज लोकनेते रामशेठजी ठाकूर साहेब यांचा त्रेतावा वाढदिवस आपण सर्वजण साजरा करतोय संपूर्ण पनवेलमध्ये आपण बघतो की वाढदिवस मोठ्या उत्साहाने साजरा होतो लोकनेते रामशेठजी ठाकूर साहेब असतील किंवा आमदार प्रशांतदा ठाकूर असतील नेहमीच हा वाढदिवस सामाजिक उपक्रम घेऊन सादर साजरा करत असतात आणि त्यांच्याच मार्गदर्शनाखाली आम्ही त्यांचा वाढदिवस हा स्पोर्ट्स इव्हेंट घेऊन साजरा करत असतो याच्या आधी आम्ही बास्केटबॉल कॉम्पिटिशन घेतले तसेच क्रिकेटचे सामने घेतले आणि यावर्षी आपण स्केटिंग कॉम्पिटिशन घेऊन हा वाढदिवस साजरा करत असतो हो। आपण बघतोय की पनवेलमध्ये ज्या पद्धतीने आमदार साहेब आमदार प्रशांतदार ठाकूर हे झपाट्याने काम करत आहेत किंवा वेगवेगळ्या विषयांना उचलून येत त्याच पद्धतीने आम्ही ते पद्धती खेळाडूंना प्रोत्साहन मिळावं म्हणून काम करण्याचा प्रयत्न करतो आहे आणि आज खरोखर अतिशय उत्स्फूर्त प्रतिसाद या ठिकाणी मिळालेला आहे स या ठिकाणी आलेल्या सर्व खेळाडूंच्या आणि त्यांच्या कोचेसचे मी मनापासून धन्यवाद देते आणि रामशेठ ठाकूर साहेबांना पुन्हा एकदा वाढदिवसाच्या शुभेच्छा इव्हेंट ऑर्गनाईज हुआ आहे खारगर स्पोर्ट्स अकॅडमी की तरफ से किरण पाटील सर आणि पाटील मॅम की से इट वॉज अ व्हेरी गुड इव्हेंट बहुत सारे हमारे बच्चों ने पार्टिसिपेट एंड खारगर के को ही अपॉर्च्युनिटी मिला टू शो जिया स्किल्स बहुत बढ़िया बात ये थी कि ऑन एन टाइम इवेंट खत्म हुआ है जैसे बताया गया था और एकदम बिगनर से लेके इन लाइन प्रोफेशनल तक सबको अपॉर्चुनिटी मिली अपना स्किल दिखाने के लिए देर वॉज नो तो मिक्स तो तो एंड मैच तो के बिगनर्स को तो हमने प्रोफेशनल के साथ डाला तो दैट वॉज रियली नाइस एंड ऑल्सो हर एक पार्टिसिपेंट को वो फेलिसिटेट कर रहे हैं In fact जो खारगर के बच्चे जिन्होंने नेशनल लेवल्स पे मेडल लेकर आए उनको अलग से फेलिसिटेट किया कोचेस को ऑल ओवर मुंबई कोचेस ने पार्टिसिपेट किया इस इवेंट में आई थिंग इट वॉज़ अ वेरी वेरी वेल ऑर्गेनाइज वेल था ऑफ इवेंट ऐसे इवेंट हर साल अगर बच्चों के लिए होता रहा तो उनका मोटिवेशन एंड एनक्रेजमेंट ऐसे ही बढ़ता रहेगा एंड यू कैन सी अ लॉड ऑफ नेशनल लेवल प्लेयर्स एंड एमरजिंग फ्राम नवी मुंबई एंड ऑल ओवर मुंबई थैंक यू सो मच